हम लोग देखते रहेंगे। यहाँ ऊंचा है, यहाँ रोइए मत, यहाँ रिक्शा लगा दीजिए साइड में। कोई नहीं, कुछ नहीं होगा इधर। आगे बाएं है थोड़ा ही दूर पे, अब पानी खत्म हो जाएगा थोड़ा देर बाद। मत रो, रिक्शा कहीं खींचा है, वहाँ तो ऊंचा है जहाँ पे अभी खड़ा है फिलहाल। इसके बाद तो धीरे धीरे और गड्ढा बढ़ेगा ना, उसको बोल देंगे सब छोड़ देंगे। उपाय कोई, वो तो जिस गली में जा रहा था उधर तो डूब के मर जाता, वो तो रोक दिए उसको। यही बोले ना, छोड़ देगा इधर से, कुछ थोड़ी होगा, हम लोग तो है ही, बह जाएगा ना। जो उसका पूंजी है वही है। इसी तरह और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाएं।